बंदे आ रहे हो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं मोहम्मद ज़ाहद। आज हम बनाएंगे अचारी चिकन, जो बनाना नहायत ही आसान है। तो आइए देखते हैं देसी तरीके से चिकन अचारी कैसे बनता है, उसके लिए किन किन चीज़ों की ज़रूरत होती है। तो चिकन अचारी बनाने के लिए सबसे पहले चलाएंगे आग। अल्हम्दुलिल्लाह आग जल गई। तो इसके ऊपर रखेंगे मिट्टी की हांडी। हांडी में ऑयल शामिल करेंगे, ऑयल को गर्म होने देंगे। ऑयल गर्म हो गया है, इसमें प्याज शामिल करेंगे और प्याज को लाइट ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। प्याज फ्राई हो गया, इसके अंदर अदरक और लहसुन का पेस्ट तकरीबन 2 खाने के चम्मच शामिल करेंगे और इसे अच्छी तरह भून लेंगे। अदरक और लहसुन अच्छी तरह भुनिए। अब हम इसमें तकरीबन 1 खाने का चम्मच हल्दी, इस पर जायका नमक, धनिया पाउडर, कुटा हुआ ज़ीरा शामिल करेंगे। और इसे अच्छी तरह भून लेंगे। मसाला भुनने के बाद इसमें हम अब टमाटर शामिल करेंगे
और टमाटर को अच्छी तरह भून लेंगे। नहीं चंगा लैने सर को पहले होना नहीं ना तो होने दस दिन अच्छी उम्र साहब को कम नहीं कर ये बच्चा खलोता होया फिर ले हो गया ये तो बच्चा अपने घर से ये नहीं अपनी बराबरी बंदे मसाले ने घी छोड़ दिया है। अब हम इसमें तकरीबन 2 किलो के करीब चिकन शामिल करेंगे और चिकन को अच्छी तरह भून लेंगे। मेरे वो बंदा मैनू ने कहा मैं एक 10 का लिया मेरे नाल गल हुई है एक लिया एक 5 का एक लिया एक 10 का मैनू कहता 5 वाला 10 का बेच दे 10 वाला 15 का बेच दे जिदन रात गए गड्डी च उदन मैनू कहता जी आ बच्चा बड़ा 15 पवा दे तो मैं क्या 10 में विकना कि नहीं मैं 10 का लिया हाँ 2-4 किलो का फर्क अच्छा चौक दियाँ लगियाँ हो सलामकुम जी हमारा चिकन भून गया। इसमें हम अचार वाले मसाले शामिल करेंगे। सबसे पहले सौंफ 1 चाय का चम्मच, 1 चाय का चम्मच मेथी दाना, और 1 चाय का चम्मच कलौंजी और 1 चाय का चम्मच गरम मसाला शामिल करेंगे। और मज़ेदार अचार के टेस्ट के लिए हम इसमें तकरीबन 2 खाने के चम्मच अचार का पेस्ट शामिल करेंगे। अचार का पेस्ट शामिल करने के बाद हांडी को तकरीबन 10 से 15 मिनट के लिए भूनेंगे जब तक
ये अपने घी पर ना आ जाए। हमारा चिकन अचार देसी स्टाइल में तैयार हो गया है। इसके नीचे से आग कम कर देंगे। तो ये हमारा आग कम करने का तरीका है। नहीं फिर रात में खानी होनी खा लांगा। हाँ रात में मैं तो खानी नहीं है। अभी करता खाएगा ना, बच्चा खाएगा। दसो कितना शुरू करिए। बहुत ज़बरदस्त पकया। नहीं बहुत अच्छा वाकई ये तो गल हैगी है। बहुत आला माशाल्लाह बहुत अच्छा। पाम होने के साथ दम पुख्ता। हाँ भाई तो ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आने की सूरत में इस वीडियो को लाइक कर दें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बहुत जल्द एक नई वीडियो के साथ दोबारा हाज़िर होंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।